ఐదు వందల ఏళ్ల పాటు నిరీక్షణ, దశాబ్దాల తరబడి పోరాటం తర్వాత జనవరి 22న రామ్ లల్లా ప్రాణ ప్రతిష్ఠ జరగబోతోంది అయోధ్య రామ మందిరంలో. ఎన్నో ఏళ్ల పోరాటాలు, ఎంతోమంది బలిదానాలు, కరసేవకులు చేసినటువంటి ఉద్యమం, వీటన్నిటి తర్వాత జనవరి 22, 2024 అనేది చరిత్రలో నిలిచిపోబోతోంది. ప్రస్తుతం మనతో పాటుగా ఉన్నారు విశ్వ హిందూ పరిషత్ వైస్ ప్రెసిడెంట్ అండ్ రామ తీర్థ క్షేత్రానికి సంబంధించినటువంటి జాయింట్ సెక్రటరీ చంపత్ రాయ్ గారు. చంపత్ రాయ్ जी नमस्ते जी. जय श्री राम, जय सिया राम. सो 500 साल का इंतज़ार ख़त्म हो रहा है, अब विराजमान हो रहे हैं राम लल्ला. जनवरी 26 हिस्ट्री में रहेगा. तो आप एक बार पीछे जाके देखिए तो कैसा रहता है ये मूवमेंट? हिस्टोरिकल मूवमेंट, हिस्टोरिकल मूवमेंट, हिस्टोरिकल फॉर द कंट्री, हिस्टोरिकल for the Hindu society. So ardent follower of राम लल्ला विराजमान हो रहे हैं, सब लोग इंतजार कर रहे हैं. ए ड्रीम कम ट्रू मूवमेंट बोलते हैं ना, ये सपना आज साकार हो रहा जनवरी 22 को. यस, जो विदेशी आक्रमणकारी थे, इन्फिल्ट्रेटर्स, इन्वेडर्स, उन्होंने जो हिंदुस्तान का किसी समय में अपमान किया था, उस अपमान को दूर किया गया है. हिंदी में शब्द है परिमार्जन किया गया है. अपमान के परिमार्जन का अर्थ है स्वाभिमान का जागरण. एंड इट इज एवरीबडी फीलिंग, स्वाभिमान का जागरण, एवरीबडी इज फीलिंग. Crores of people are waiting for that golden moment, so historical moment, and you are a part of that moment and you are playing a key role in that moment. And this is the place where that कार सेवक movement has started in 1991 में. yes. यहाँ से शुरू हुआ था. Yes, yes. I am the eyewitness of that movement. It is all right. It is correct. तो तब से 91 से लेके अब तक 2024 तक ऑलमोस्ट 30 years का ये मूवमेंट है. तो एक ज़माना था, एक मूवमेंट था, तब ये मूवमेंट आगे नहीं बढ़ रहा था. सब लोग सोच रहे थे यहाँ ख़त्म होगा बोल के. तो यू फ्लेड इट अप लाइक एनीथिंग. आपने सब लोगों को इकट्ठा करके आगे जाके सुप्रीम कोर्ट में लड़के ये सब हुआ ना. यस, तो ये सब राम जी का ब्लेसिंग है या? राम जी का ब्लेसिंग. बिना राम जी के ब्लेसिंग के कुछ नहीं होता. मनुष्य मेहनत करता है, लेकिन राम जी की ब्लेसिंग्स हैं तो मेहनत सफल हो जाती है. Otherwise, it is like watering in the sand. Exactly. It is watering in the sand. तो भगवान की कृपा तो चाहिए. So राम जी भी चाह रहे थे यहाँ राम लल्ला जी के रूप में. राम जी हमारी परीक्षा ले रहे थे. हाँ. कि तुम्हारे में कितना दम है, कब तक आगे बढ़ेंगे आप, कब तक तुम्हारे में कितना धैर्य है, तुम हृदय से चाहते हो, ये इंटरनल वॉइस है और समथिंग एल्स. तो इट वाज आवर इंटरनल वॉइस ऑफ द सोसाइटी दैट echoed like anything. यस. तो कार सेवक उस दिन 1992 में दिसंबर 6 को बाबरी मस्जिद का डिमोलिशन हुआ है. बहुत सारे कार सेवकों ने उस पर बलिदान भी हुआ है, बहुत सारे लोग जेल में भी गए हैं. तो और सब लोग तब से लेके अब तक इंतज़ार करते रहे हैं श्री राम प्रभु जी का विराजमान कब होगा बोल के. या ठीक कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं. दे आर वेटिंग. तो दे आर पीपल कॉल यू एज एनसाइक्लोपीडिया ऑफ अयोध्या, आर्किटेक्ट ऑफ अयोध्या. It is their view, but I don't think myself as. I don't feel that I am like that. But people say I don't condemn, I can't condemn, I should not condemn. It is their own views. Their own views. So Champath Rai ji was a chemistry professor earlier. Who made you to turn like an ardent follower of Ram ji? My subject is physics, not chemistry. Okay, I'm very sorry for that. No, not sorry. It is everywhere. Yeah.
and I am not rectifying. I am a part of RSS since my childhood. So this is RSS who turned my life. हाँ That's all. It is only RSS, Rashtriya Swayamsevak Sangh. I used to go in Shakha at the age of 10. ओके In the year of, I think, as I remember, it was 1956. ओके How much year passed? So it is 40 to 60, more than 65 years. एग्जैक्टली So ऑलमोस्ट RSS turned my life. That's तो I am here due to RSS planning, according to the planning of the RSS. सो रामलला का इंतजार करते हुए सब लोग अयोध्या आ रहे हैं, इवन हम भी आ गए हैदराबाद से, सब लोग इंतजार कर रहे हैं। तो कैसा लग रहा है ये मोमेंट, एक गोल्डन मोमेंट है, हिस्टोरिकल मोमेंट सबके I am quite satisfied, very much satisfied, ओके and so I have no tension at all. Because it is all due to Almighty. Sri Ramchandra Prabhu wanted to have a Almighty. Mandir here. It is Almighty. So I am fully satisfied and internally very much peaceful, satisfied that the society achieved their goal. हाँ या सो हम यहाँ कारसेवकपुरम का ये स्थल के बारे में बात करें तो जी पुल्ला रेड्डी जी, ही प्लेड ए मेजर रोल. I can say a lot about Pulla Reddy, but today I only offer my pranams. सो यहाँ से शुरू हुआ G. Pulla Reddy. जी पुल्ला रेड्डी गारू. G. Pulla Reddy. Yeah. So you are recollecting, remembering everyone who took participate. And they are no more today. Exactly. No more. They will be watching. Of course. Of course. आत्मा परमात्मा जी का आत्मा तो है, आत्मा है. आत्मा माइट बी वाचिंग. आत्मा. रामलला जी के बारे में पूछे तो चंपत राय जी क्या बोलेंगे? रामलला मीन्स चाइल्ड राम. हाँ या What we should learn from Rama? What should we Learn. Yeah. A lot. राम ने अपने जीवन में कोई इच्छा नहीं रखी, कोई लगाव नहीं रहा. राम ने राज्य सत्ता से भी इच्छा नहीं रखी. राज्य सत्ता मिल रही थी, वनवास में चले गए. राम से अगर सीखना है तो सेल्फ डिसिप्लिन सीखो. माता ने कहा वनवास, तो बाली के राज्य में सुग्रीव का राज्याभिषेक करने के लिए लक्ष्मण को भेजा, खुद नहीं गया. रावण के राज्य में राज्याभिषेक करने के लिए लक्ष्मण गया, विभीषण के लिए, राम नहीं गया. सेल्फ डिसिप्लिन ये सीखना तो राम से सीखो. राम ने अपने जीवन में किसी को ब्लेम नहीं किया कभी. He never blamed even to केकई. ये राम से सीखो. राम से अगर सीखना है तो उन्होंने लव टू ऑल. What was the caste of Jatayu? What was the caste of Nishadraj?
शबरी, हम्म, Sugriv, Hanuman, and Ram was Suryavansha. But he गले लगाया सबको, सबको सबको लगाया. उन्होंने किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं दिखा. नहीं किया. अपर लोअर, अगड़ा पिछड़ा, हायर कास्ट लोअर कास्ट, ये राम के जीवन में नहीं है. हाँ. तो अगर सीखना है तो राम से सीखो, विच इज द मोस्ट essential in this present society. राम से सीखो. If we are doing पूजा of राम, तो राम का मानो, learn from राम. We pray but not learn from. Exactly. So that is the thing we are missing now. हम उनकी पूजा करते हैं, उनकी बात नहीं मानते, उनको पैर छूते हैं, उनकी बात नहीं मानते. उनकी बात, उन्होंने क्या काम किया वो अपने जीवन में व्यवहार करो. तो वो राम राज्य के बारे में क्या बोलेंगे आप? राम राज्य इज द बिहेवियर ऑफ द सोसाइटी. राम राज्य डजंट डिपेंड ओनली टू द rulers. Ram Rajya, in Ram Rajya, major part is of the society, minor part is of the ruler. Yeah, okay. अगर सोसाइटी का आचरण, थिंकिंग नहीं, their behavior in day to day life is for the benefit of the society, then there may be Ram Rajya. Only one ruler can't bring Ram Rajya. Exactly. Ram Rajya is the society's behavior. And that is our responsibility also. What we can do? We can only request to the people. Don't blame to others. Self-discipline, obey the rules. Obey the rules. You were in the jail for almost 18 months. What were you like, what was going on in your mind that time? In jail? Yeah. Nothing. I was hardly 29 years old. And I was jailed due to RSS Karyakarta. At that time, I was almost very happy in the jail. Okay. I never disappointed. Never. What were you were doing that time? Study. Okay. Studying. There was a very good daily routine. Very good daily routine, which today I can't follow. Okay. Oh yes. Very good routine. I remained in jail about 19 months. About. Maybe some days less. तो अब 22 को राम जी विराजमान हो रहे हैं सबके लिए, राम राज्य के लिए सब इंतजार कर रहे हैं. हम भक्तजनों के लिए आप क्या बोलेंगे? क्योंकि सब लोग आपको देख रहे थे, आप क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट मूवमेंट क्या होगा बोल के. अभी तो मैं यही कहूँगा, अपने मंदिरों में सफाई करो, स्वच्छता. हाँ. स्टार्टिंग फ्रॉम मकर संक्रांति टू 22 ऑफ जनवरी. देन हर मंदिर में जागृति पैदा करो. मंदिर में असम्बल हो, भगवान का भजन कीर्तन करो. इन ऑल द टेम्पल्स, इट मे बी स्मॉल और मे बी बिग. डोंट थिंक whose deity is there. Devi, Devata, all are one. Exactly. All are one. आरती, भजन, कीर्तन, आरती, प्रसाद. और आफ्टर सनसेट दीपक. 5 दीपक. मिनिमम 5.
at the outermost gate of your house, at the entry point of your house. तो इस साल दिवाली बहुत जल्दी आ रही है, जनवरी 22। It is all God blessings. माता जानकी, ये सीता जी का प्रताप है. हाँ, तो I'm going to ask you one more last question. Like, what do you think? What is missing in this present generation or youth in the youth? Awareness. Awareness about religion, About their culture, awareness about their duties towards the society, towards the country. towards the society, country, same thing. Their duties. We are demanding our rights, but we don't know what our duties to the nation and society. Everybody, our rights, duty. Thank you so much. Jai Shri Ram. Sri Ram